दोस्तों ये 4 o'clock प्लांट है। इस प्लांट की खासियत ये है कि इसके फ्लावर शाम 4 बजे के आसपास खिलते हैं। इस प्लांट को मार्वल ऑफ पेरू के नाम से भी जाना जाता है। इस प्लांट में पिंक, येलो और वेरीगेटेड फ्लावर्स आते हैं। इस प्लांट में साल भर फूल खिलते हैं, परंतु यदि अधिक ठंड हो तो पौधे मुरझाने लगते हैं। इसके फूल से हर्बल कलर एक्सट्रैक्ट किया जाता है। उस कलर को केक्स और अदर बेकरी प्रोडक्ट्स को कलर करने के लिए यूज किया जाता है, परंतु इस पौधे के सीड्स पॉइजनस होते हैं। इस पौधे की पत्तियों का उपयोग प्रायः एनिमल बाइट्स में ट्रीटमेंट के लिए